इन्फो में आपका स्वागत है। आज हम जिन बच्चों को या बड़ों को सुबह उठते छींके आती हैं या जुकाम आता है, उसको घरेलू उपचार या खान पान में क्या सुधार किया जाए जिससे कि इसकी रोकथाम हो सके। वैसे तो इसकी एलर्जी की बहुत सारी दवाइयां बाजार में मिलती हैं जिसका प्रयोग करने से हमारी ये समस्या रुक जाती है, परंतु ये भी महसूस किया गया है कि अगर उसका रेगुलर प्रयोग करते रहें तो वो हमारे शरीर में कहीं ना कहीं साइड इफेक्ट भी करती हैं। बट कुदरत ने हमको बहुत सारी जड़ी बूटियां, खान पीन के सामान, फल फ्रूट, सब्जी के अंदर ऐसे पोषक तत्व डाले हैं जिसके अंदर बहुत सारे केमिकल तो नहीं कहूंगा, विटामिन और मिनरल्स भर दिए हैं जो हमको किसी न किसी बीमारी से बचा देते हैं। अगर हम सुबह की छींकों का और सुबह सुबह जुकाम लगने का हिसाब देखें तो ये कफ वृत्ति को आकर्षण करते हुए पता चलता है। तो इसके अंदर कुछ तो हमको अपने आप से खान पीन में सुधार करना पड़ेगा या कम करना पड़ेगा। जैसे ठंडा या बर्फ से बनी हुई कोई चीजें, ठंडा जल, ठंडा कोई भी चीज, मिठाई, दूध की बनी हुई चीजें, आइसक्रीम को रोकना पड़ेगा खाने से, जिससे कि हमारी शरीर की जकड़न कम हो जाएगी, ये कफ वृत्ति पे कंट्रोल हो जाएगा। इसके अलावा अगर हम घर में हमारी किचन के अंदर जो मसाले रहते हैं उनमें अदरक, काली मिर्च, लौंग, तुलसी के पत्ते, ये तो अवेलेबल होते ही हैं। 1 इंच अदरक का टुकड़ा लें, 5-6 काली मिर्च लें, 5 लौंग, 5-6 तुलसी के पत्ते, इनको 1 गिलास पानी में नीचे भर के उबालें। जब ये 1/4 रह जाए तो उसको उतार के ठंडा कर लें। फिर उसमें 1 चम्मच या 2 चम्मच शहद मिलाकर घूट घूट करके पिएं। दिन में सुबह पिएं, फिर रात को सोते वक्त पिएं, तो हम देखेंगे कि इससे बहुत आराम मिलता है। इसके अलावा एक घर में चूर्ण बना सकते हैं जिसमें सौंठ, काली मिर्च और पिपली थोड़ी थोड़ी मात्रा में इसको ग्राइंड कर लें, पाउडर बना लें और एक एयर टाइट डब्बी में जब खाना खाएं उसके बाद आधी चम्मच चूस लें। अगर आपको कड़वा लगे तो इसके थोड़ी थोड़ी मिश्री मिला लें, मिश्री का भी चूर्ण उसमें मिला के रख लें। ये सब तो ठीक है, बट इसके साथ साथ अगर हम अनार का सुबह खाली पेट दाने खाएं और 1 घंटे के बाद कोई नाश्ता करें या इसका काढ़ा पिएं तो हम देखेंगे कि हमारे 1 हफ्ते या 10 दिन के अंदर बहुत जल्दी इसके ऊपर कंट्रोल हो जाएगा, क्योंकि अनार में विटामिन सी, विटामिन ए, विटामिन के और बहुत सारे मिनरल्स हमारे पाचन तंत्र को भी कंट्रोल करते हैं और उससे हम जल्दी इम्प्रूव। ये छोटे से नुक्ते हैं जो हमारे को सारा दिन कार्य कुशलता पूर्वक कार्य करने के लिए क्षमता बढ़ाते हैं और हम चुस्त दुरुस्त रहते हैं। ये छोटे छोटे टोटके हमको हमारे आयुर्वेद ने कई ग्रंथों में बताए हैं। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो छोटी सी आपको सर्दी जुकाम, सुबह उठने से जो परेशानियां होती हैं, जिसकी इम्यूनिटी कम है, वो अनार के दाने से खत्म हो जाएगी। बाकी जो है आपको एलर्जी की जो गोलियां खाते हैं उससे वो बचाव कर देगी। अगर फिर भी आपको कोई इससे रिलीफ नहीं मिलता, आप किसी डॉक्टर से सलाह मशवरा करके कुछ टाइम दवाई लें और इस जड़ी बूटियों को, इन मसालों को अपनी रूटीन में ले आएं। उस समय के बाद आप बिल्कुल तंदुरुस्त और स्वस्थ हो जाओगे। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी तो आप इसको अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करें, इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले वीडियो और आइकॉन का बटन दबा दें ताकि आने वाले वीडियो आप तक शीघ्र अतिशीघ्र पहुंच सके। धन्यवाद। और आगे और आपसे अगर कोई कमेंट करने हो तो कमेंट करें, या किसी और बीमारी या किसी फल फ्रूट सब्जी या मसालों के बारे में पता करना हो तो आप हमें कमेंट अवश्य करें। हम उसका शीघ्र समाधान आपको बताएंगे। धन्यवाद।